देश में इन दिनों बुलडोजर की काफी चर्चा है। मौजूदा सियासत में भी बुलडोजर एक अलग ही प्रतीक के तौर पर उभर कर सामने आया है। आज अगर आप किसी भी विकसित देश की तरफ नजर उठाकर देखेंगे तो उसके विकास में बुलडोजर ने एक बहुत बड़ा रोल निभाया है। ये बड़े से बड़े कामों को आसानी से करने तथा कम समय में करने के लिए पूरी दुनिया में कंस्ट्रक्शन लाइन में प्रयोग किया जाता है। जहां पहले नहरों और नालों को बनाने में हजारों आदमियों की जरूरत पड़ती थी और ज्यादा समय लगता था, उसे बुलडोजर कम समय में और सिर्फ एक बुलडोजर ऑपरेटर की मदद से ही कर देता है। जहां पहले के समय में खाड़ी देशों में रास्ता बनाने के लिए पहाड़ों को बहुत ही मुश्किल से काट कर रास्ता बनाया जाता था, अब उसकी मदद से पहाड़ों को काटना तथा उनके अंदर से टनल बनाना बहुत ही आसान हो गया है। संयोग की बात है कि दुनिया के किसी देश में अगर इस समय बुलडोजर सबसे ज्यादा चर्चा में है तो वो अपना ही देश भारत है, क्योंकि आजकल इसका प्रयोग इंसानों के घरों को तोड़ने के लिए किया जा रहा है। यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट ने एक जज ने टिप्पणी भी कर दी है कि बुलडोजर तो तोड़ फोड़ के लिए ही होते हैं, लेकिन हम आपको बता दें कि आज से लगभग 99 साल पहले जिसने बुलडोजर का आविष्कार किया था उसके दिमाग में इसके जरिए तोड़ फोड़ का ख्याल तो बिल्कुल नहीं था। तो चलिए आज की इस वीडियो में बुलडोजर के आविष्कार का इतिहास जानते हैं और जानते हैं कि किन हालातों में बुलडोजर का आविष्कार किया गया था और शुरुआती समय में इनका क्या प्रयोग होता था। दोस्तों, सामान्य भाषा में कहें तो बुलडोजिंग का अर्थ होता है जबरदस्ती करना। शुरुआत में बुलडोजिंग का अर्थ होता था किसी बाधा को ताकत के साथ पार करना। मशीन के मामले में बुलडोजर का अर्थ बनता है निर्माण के रास्ते में आने वाली बाधाओं को जबरदस्त ताकत के साथ खत्म कर देने वाली मशीन। आपको बता दें, 19वीं सदी की शुरुआत में दुनिया में आम जनता के लिए रोजगार का सबसे बड़ा साधन खेती बाड़ी ही था, लेकिन बढ़ती जनसंख्या और पशुपालन के चलते उपजाऊ खेती की कमी होने लगी थी। दरअसल खेती के लिए कई जमीनें इतनी ऊबड़ खाबड़ होती थी कि उन्हें सपाट करके भुरभुरी उपजाऊ जमीन में तब्दील करना बहुत मुश्किल होता था, क्योंकि उस समय कोई ऐसा उपकरण या यंत्र मौजूद नहीं था जिससे इन ऊबड़ खाबड़ जमीनों तथा जंगलों को काटकर खेती योग्य जमीन बनाई जा सके। क्योंकि इस समय तक भी ज्यादातर खेती जानवरों द्वारा हल के जरिए ही होती थी। जिनके पास अच्छी मिट्टी वाली जमीन थी वो तो आसानी से खेती कर सकते थे, लेकिन जिनके पास पथरीली ऊबड़ खाबड़ जमीनें थी उनको खेती के लिए समस्याएं होने लगी थी। इसलिए उनको जरूरत थी किसी ऐसे यंत्र की जिससे खेती किसानी को समृद्ध करके इसे और भी आसान बनाया जा सके। जिस वजह से दुनिया में पहली बार एक ट्रैक्टर का आविष्कार लगभग सन 1812 में रिचर्ड ट्रेवेथिक द्वारा हुआ था। जो लोग तकनीक के विकास को समझते होंगे उन्हें अच्छे से पता होगा कि किसी भी तकनीक को पूरी तरह से उपयोगी सिद्ध होने में समय लगता है। कोई भी आविष्कार एकाएक अपने आधुनिक रूप में नहीं आ पाता है, इसमें समय समय पर जरूरत के हिसाब से बदलाव होते हैं। इसी तरह सन 1812 में बना ट्रैक्टर आज की तरह बिल्कुल नहीं था। ये भाप इंजन से चलता था तथा इसके ब्लेड को बेल्ट के सहारे चलाया जाता था। फिर धीरे धीरे समय के साथ ट्रैक्टर में और सुधार हुए और सन 1920 के आते आते अच्छे ट्रैक्टर बनने लगे थे। लेकिन समस्या अब ये भी थी कि इनसे या तो मालों की ढुलाई हो सकती थी या तो इन्हें पठार खेतों को जोतने के काम में लिया जा सकता था। लेकिन अब भी ऊबड़ खाबड़ जमीनों को बराबर करने के लिए या किसी चीज की खुदाई के लिए मैन पावर की ही जरूरत पड़ती थी। और 18वीं सदी की शुरुआत से ही कुछ किसान अपनी खेती में आने वाली इन बाधाओं को दूर करने के लिए लकड़ी की एक खास किस्म की मशीन का उपयोग किया करते थे। इन मशीन में आगे की तरफ एक मोटी और बहुत बड़ी ब्लेड लगी होती थी और पीछे घोड़ा गाड़ी की तरह दो बड़े पहिए लगे होते थे, जिनको ये लोग जानवरों के जरिए चलाया करते थे। कहा जाता है कि भविष्य में इसी मशीन से बुलडोजर बनाने का आइडिया आया था और कई इतिहासकार तो इस मशीन को दुनिया का पहला बुलडोजर कहते हैं। फिर सन 1904 में अमेरिका इन्वेंटर बेंजामिन हॉल्ट ने भी एक मशीन का आविष्कार किया था जिसे बुलडोजर का रूप कहा जाता था, जिसमें स्टीम इंजन लगा हुआ था। हालांकि मूल रूप से ये मशीन एक क्रॉलर ट्रेड ट्रैक्टर थी। ठीक उसी समय दुनिया के दूसरे हिस्से इंग्लैंड में हॉर्नस्बी नाम की कंपनी ने भी ऐसी ही मशीन बनाई थी। ये मशीन भी खेती को आसान बनाने के लिए बनाई गई थी, लेकिन बाद में हॉर्नस्बी कंपनी ने 1914 के आसपास अपने पेटेंट बेंजामिन हॉल्ट को बेच दिया था। भले ही कुछ लोग इन आविष्कारों को बुलडोजर कहते हैं, पर वास्तव में ये क्रॉलर ट्रैक्टर थे ना कि बुलडोजर। फिर 1923 में एक किसान और एक ड्राफ्ट्समैन ने मिलकर पहले बुलडोजर का डिजाइन जानवरों से चलने वाली लकड़ी की मशीन को ही देखकर तैयार किया था। किसान का नाम था जेम्स कुमिंग्स और ड्राफ्ट्समैन थे जे अर्ल मैक्लेयॉड। ये दोनों अमेरिका के कंसास में रहते थे, जहां कई जगहों पर खेती करना बहुत ऊबड़ खाबड़ जगहों के कारण मुश्किल हो रहा था, जिस वजह से दोनों ने मिलकर पहला बुलडोजर बनाया था।
हालांकि आयरन सोल्यूशन में छपे एक आर्टिकल के अनुसार अर्थ मूविंग और कंस्ट्रक्शन प्लांट के संचालन में एक्सपर्ट डीस प्लांट का कहना है कि जिस ट्रैक्टर में जेम्स कमिंग्स और मैकलियोट ने अपना बुलडोजर ब्लेड लगाया था वो एक पहिएदार फॉर्म ट्रैक्टर था। मेरी खोज के अनुसार उन्होंने ऐसा इसलिए किया था क्योंकि कमिंग्स ने एक पाइपलाइन के गड्ढे को भरने का कॉन्ट्रैक्ट जीता था, जिस काम को जल्दी और आसानी से करने के लिए ही उन्होंने इसका आविष्कार किया था। खैर जो भी हो, अधिकांश लोग बुलडोजर के आविष्कार का श्रेय इन्हीं दोनों अमेरिकियों को देते हैं जिन्होंने 1923 में एक स्क्रैपर ब्लेड वाले बुलडोजर का निर्माण किया था। फिर उन्होंने इसका अमेरिकी पेटेंट भी करा लिया था। पेटेंट नंबर था 1522378, लेकिन ये पेटेंट कृषि कार्यों में ट्रैक्टर के अटैचमेंट के तौर पर तैयार हुआ था, जो ट्रैक्टर के आगे की ओर जुड़े दो हाथों पर लगा होता था, जो ट्रैक्टर के किनारों से जुड़ा होता था। कहने का मतलब है अगले कई सालों तक मूल तौर पर बुलडोजर ट्रैक्टर जैसे ही लगते थे, क्योंकि ट्रैक्टर के अगले हिस्से में लंबी पतली धातु की प्लेट लगा दी गई थी जो मैकेनिकल तरीके से नीचे आकर मिट्टी की खुदाई करके उसे सपाट कर देती थी। शुरुआती बुलडोजर में ड्राइवर के लिए कैबिन नहीं होता था, बल्कि उसको खुले में ही बैठकर काम करना होता था। बाद में बुलडोजर के ब्लेड्स में और सुधार हुए तथा पैनेपन में भी। फिलहाल जिन ब्लेड्स से तोड़फोड़ का काम होता है और मिट्टी निकालने और फेंकने का काम होता है वो यू ब्लेड्स हैं, जो कि पहले तोड़फोड़ करते हैं और फिर मलबे को उठाकर फेंकते भी हैं। पहले ये सारे ब्लेड ट्रैक्टर नुमा वाहन के साथ ही लगाकर मिलते थे, फिर तकरीबन 1929 से ये अलग अलग ब्लेड्स के साथ आने लगे थे। इन्हें तब बुलडोजर नहीं बल्कि बुल ग्रेडर्स कहा जाता था। 1930 के दशक के बीच तक आते आते ये खेतों और कृषि कामों में इस्तेमाल भी होने लगे थे। फिर समय के साथ इनके ब्लेड्स को उठाने और गिराने के लिए इसमें हाइड्रोलिक सिलेंडर्स की मदद ली गई। फिर खुदाई कार्य करते समय ये भी महसूस होने लगा कि शायद ट्रैक्टर की अपेक्षा इसमें बड़े और दमदार वाहन का बेस होना चाहिए, जो कि इन ब्लेड्स को आसानी से ऑपरेट कर पाए। इस तरह से फिर बुलडोजर के लिए अलग तरह के वाहनों का आगमन हुआ। फिर तो समय के साथ बुलडोजर्स बड़े और ताकतवर होते गए। दुनिया की कई बड़ी नामी कंपनियां इन्हें बनाने लगी। इनके मॉडल, काम करने के तरीके भी अलग अलग होते गए। फिर इनके हाइड्रोलिक सिलेंडर के साथ ऑपरेटिंग सिस्टम ज्यादा ऑटोमेटेड होता गया। अब तो आधुनिक बुलडोजर कई तरह की कई नई तकनीक से लैस हो गए हैं, जिसमें जीपीएस जैसी तकनीक भी शामिल है। आपको बता दें, एक बार ब्रिटेन में तकरीबन 1946-47 में जमकर बर्फ पड़ी थी, जिस वजह से कई गाँव में सप्लाई चेन में बाधा पड़ने लगी थी। तब बड़े बड़े टायरों वाले और बर्फ हटाकर रास्ता बनाकर चलने वाले बुलडोजर की मदद ली गई। पहली बार यह अंदाजा हुआ कि बुलडोजर से तो ये काम भी आसानी से हो सकता है। तब से ये सड़कों पर बड़ी बर्फ हटाने के काम भी आने लगे। आज के समय में इन मशीनों का क्या उपयोग है ये तो आप अच्छे से जानते ही होंगे। चाहे बड़े बड़े पहाड़ों को काटकर रास्ता बनाना हो, डैम्स बनाना हो, खुदाई का कार्य करना हो, नहरों का निर्माण करना हो, टनल्स बनाना हो, ये सारे काम इन मशीनों के बिना हो ही नहीं सकते। वैसे बुलडोजर बनाने में जो कंपनियां दुनिया के सबसे आगे हैं उनमें कैटरपिलर, कोमात्सु, लिवर, केज और जॉन डीरे शामिल हैं। ये तो साफ है जैसे बुलडोजर का विकास हुआ वो कृषि कामों की तुलना में सिविल कंस्ट्रक्शन के काम में ज्यादा आने लगा। तो कह सकते हैं कि दुनिया में शुरुआती ट्रैक्टर बनाने में फेमस रही हॉल्ट कंपनी ने शुरुआती बुलडोजर खेती की जमीनों को ठीक करने के लिए